देखिए वीडियो। डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करत हो? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो आगे वो। अरे वहाँ कहाँ? अरे यार हमरे भी खड़ा कहाँ साइड। अरे तू यहीं आओ, यहीं आओ। कौशिया नहीं से कोई पैसा अरे तो कम से कम कहे तो शांत रहा करो। आया है यार। अरे अंदर आ दूसरे। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। क्या बताई यार, ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना एकदम से चुपान रहा। अरे यार, इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे बाबा उतरो यार। ओहो, अरे ऊपर आ कहाँ चढ़ गए हो यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया हुए। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। अंदर आओ, घुसरो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? अंदर पीछे का पड़ा। अरे यार, ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे अरे भाई, मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से यार एकदम से। अस्पताल में खुदा की खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब कर रहा ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो। हम बने माफ कह के बनी। बाहर निकालो। लेटो लेटो। लेट हो यार तुम यार। ये यार, डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार, उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे बचो, नीचे बचो।